आज हम आए हैं पाकिस्तान रेलवे स्केटिंग क्लब में। तो चलिए आज इनके टीचर से पूछते हैं स्केटिंग के बारे में। पास कमर बैंड होनी चाहिए सबकी। आप लोगों को पीछे से उनको स्टार्ट कर लिया और जंप करके ऐसे काउंट किया होगा। ओके, हमें क्या धीरे धीरे ना बहुत सी टच होना चाहिए। रेडी, कम ऑन कम ऑन कम ऑन, शाबाश, वेरी गुड। Girls with their nails done. Girls with their nails done. Girls with their nails done. सजावल, स्केटिंग के लिए कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी होती है? किस उम्र में बच्चे स्केटिंग कर सकते हैं? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सजावल और मुझे अल्हम्दुलिल्लाह 17 साल हो गए स्केटिंग करते हुए और अब पाकिस्तान रेलवे स्केटिंग क्लब में स्केटिंग करवा रहा हूँ बच्चों को। तो जैसे कि आप देख सकते हैं सारी तो बॉयज़ भी हैं, गर्ल्स भी हैं। तो बच्चों को ज़रूरी तो यही चीज़ें जैसे कि आपने देखा है जैसे हेलमेट, एल्बो कैप, नी कैप, स्केट, हैंड ग्रिप सब कुछ पहना हुआ है बच्चों ने। तो इनके बिना हम स्केटिंग बच्चों को करवाने देते हैं क्योंकि सेफ्टी पहले ज़रूरी है। तो स्केटिंग के लिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास 6 साल का भी बच्चा है और माशाल्लाह 26 एज की बच्ची भी है यहाँ पे। तो सब एज में बच्चे स्केटिंग कर सकते हैं, इसमें कोई नहीं है कि आप लोग किस एज में कर सकते हैं किस एज में नहीं। जिस एज में भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, तकरीबन आप 4 साल से लेके और जितनी आपकी एज है 40-50 साल के लोग भी इसमें स्केटिंग कर सकते हैं। तो अहमद, आप स्केटिंग करके क्या करना चाहते हैं? मैं स्केटिंग सीख के पाकिस्तान का नाम रोशन करूँगी। तो ज़रा आपको स्केटिंग करते हुए कैसा लगता है और उन लड़कियों के बारे में आप क्या कहेंगी जो घर में बैठी थी?
मुझे अच्छा लगता है स्केटिंग करके, और मैं उन लड़कियों को भी कहूँगी कि अपने कंफर्ट जोन से निकल के बाहर आएँ और तो थोड़ा अपने जो ना लाइफस्टाइल को चेंज करें, ताकि आप लोग भी फिट हों और फिर आगे आप लोग के जो फ्यूचर में बनने का ख्वाब है वो भी पूरा होगा। तो बच्चे, आपका नाम क्या है और आप वैसे आप यहाँ की लग नहीं रही, तो स्केटिंग में आप किस तरह हैं? मेरा नाम सोबिया शाहीन है और मेरा ताल्लुक़ गिलगित बल्तिस्तान से है। मैं यहाँ पे पाकिस्तान रेलवे के लिए खेलती हूँ, तो मैं यहाँ पे बच्चों को स्केटिंग करते देखती थी। जब मैं यहाँ ट्रेनिंग के लिए आती थी तो छोटे छोटे बच्चों को देख के मैंने सोचा कि मैं कर सकती हूँ, और मैं यहाँ आ गई और मैं करती हूँ। और दूसरी लड़कियों के लिए भी मैं ये कहना चाहूँगी कि वो कर सकती है। बहुत मज़े का और बहुत ही फिटनेस वाली गेम है। तो मैं आप सबको बताता जाऊँ कि अताब और सब है हमारे सन भी हैं सारे सबके सन। तो ये फादर है अलीज़ अली, ठीक है। तो इनका बहुत शुक्रिया कि इन्होंने मुझे जगह दिया, इनका बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। पाकिस्तान के बाद करेंगे, यहीं करते रहेंगे, नो प्रॉब्लम। बात तो देना। तो सजावल, ये जो स्केटिंग की गेम है ये दूसरी गेमों की तरह प्रमोट नहीं है, तो हुकूमत को इस बारे में आप क्या कहेंगे? मैं हुकूमत को यही कहना चाहूँगा कि ये गेम भी बहुत अच्छी है, हेल्थी एक्टिविटी है, सेफ्टी सबसे ज़रूरी है जो कि बच्चे करते हैं। तो कोई ख़तरनाक गेम नहीं है जैसे कि लोग कहते हैं बड़ी ख़तरनाक गेम है। प्रॉपर एक टीचर की गाइडेंस अगर करें तो बच्चा अच्छा कर सकता है। तो हुकूमत को ये चाहिए कि दूसरी गेम की तरह इस गेम को भी प्रमोट करें, ताकि हम दूसरे मुल्कों में जाके पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकें। आई होप आपको बहुत अच्छा लगा होगा स्केटिंग देखकर, बच्चों को स्केटिंग करते हुए देखकर। तो अगर आप भी स्केटिंग सीखना चाहते हैं तो पाकिस्तान रेलवे स्टेडियम सजावल के पास आएँ।